एक दिन शांत सा माधवपुर गांव अचानक हैरान रह गया। आसमान काला हुआ, हवा चली और देखते ही देखते बादलों से टप टप करके मछलियां गिरने लगी। बच्चे खिलखिलाते हुए मछलियां पकड़ने लगे, बूढ़े लोग दरी लेकर आंगन ढकने लगे और महिलाएं छतरी लेकर इधर-उधर भागने लगी। गांव का पंडित जी बोले, ये तो कुदरत का अनोखा खेल है। बारिश रुकने पर सारी मछलियां वापस नदी में छोड़ दी गईं। उस दिन को गांव वाले आज तक मछली वाली बारिश का चमत्कारी दिन कहकर याद करते हैं।